दोस्तों आज हम टॉगल के बारे में जानेंगे। टॉगल को कैसे असेंबल करते हैं और कैसे सिमुलेट करते हैं। टॉगल के बारे में बताना चाहता हूँ आपको। टॉगल का जो यूज है, हम जिग पिक्चर गेज डिजाइन में इजीली यूज करते हैं। ठीक है, ये मैनुअली क्लैंप वाला रहता है। तो जैसे आप देख रहे होगे, ये वाला ऐसे सिमुलेट मैंने किया गया है इसको। तो प्रॉपर तरीके से मैंने असेंबली भी कर रखी है इसको। ठीक है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा, ये मैंने चाइल्ड पार्ट पहले से ही बना रखे हैं। मैं आपको असेंबली करके दिखाऊंगा और उसके बारे में एडवांस एंगल मेट के बारे में बताऊंगा, जो बहुत ही यूजफुल है। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। मैं नई असेंबली ले लेता हूँ आपके सामने। ठीक है, सबसे पहले तो हम न्यू पार्ट पे गए, असेंबली में गए। असेंबली में जाने के बाद में हम मिलीमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो इसमें इंसर्ट ले आएंगे। इंसर्ट कंपोनेंट यहाँ पे एक बार में सभी को सेलेक्ट करने के बाद, ठीक है, ओपन कर दिए यहाँ पे। ठीक है, सबसे पहले तो अपना जो भी पार्ट है उसको यहाँ पे क्लिक कर दियो, ये फिक्स हो जाएगा। फिर दूसरा, यहाँ पे तीसरा अप्रोक्सीमेट कहीं पे भी सेव रख डाल दियो। तो फिर उसके बाद में हम इस पर वर्क करेंगे। ठीक है, ये हमारे पास में दो पार्ट्स आ गए, इसको हम एक डिलीट कर देते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम इसको उठाएंगे, इसको टेंजेंट करेंगे हम कॉन्सिडेंट। सबसे मेट पर किया, फर्स्ट ऑफ ऑल राउंड पर क्लिक किया एंड राउंड पे। ठीक है, राउंड टू राउंड इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे ओके कर दिया। ठीक है, अब हम विड्थ मेट लगाएंगे इसमें। विड्थ मेट ध्यान से कुछ देखना दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, कंट्रोल प्लस 4 फेस को सेलेक्ट करना। ठीक है, कंट्रोल प्लस दिस फेस एंड दिस फेस एंड ये वाला फेस, चारों फेस को क्लिक करने के बाद में कंट्रोल छोड़ेंगे जैसे ही, तो यहाँ पे विड्थ मेट आ जाएगा। तो ये विड्थ मेट का मतलब हो गया, ये सेंटर में आ जाता है। ठीक है, इसी के सेंटर में आ जाता है। ठीक है, अभी हम इसको कॉन्सेंट्रिक मेट देंगे। तो इसमें विड्थ मेट का इस्तेमाल करेंगे। ये वाला फेस कंट्रोल प्लस करके, और ये वाला फेस प्लस ये वाला फेस प्लस ये वाला फेस, इस पर विड्थ मेट करेंगे तो ये आ जाएगा। ठीक है, विड्थ मेट दे दिया। अभी इसको हम मेट कॉन्सेंट्रिसिटी कर देते हैं इसको, ये वाला मेट प्लस ये वाला मेट। ओके, इस पर हम ओके कर देते हैं। ठीक है, दोस्तों ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एड विड्थ मेट आप ध्यान से देखो। ठीक है, अगर किसी को समझ नहीं आए तो आप मेरे को कमेंट करके भी पूछ सकते हो। ठीक है, अभी हमारे पास में आ गया हिंज। तो हिंज पे हम क्लिक करते हैं। ठीक है, विड्थ मेट के हिसाब से ये वाला फेस विड्थ मेट आ गया। ठीक है, तो अभी हम इस पर क्लिक करेंगे प्लस, एंड इस पे क्लिक करेंगे तो कॉन्सेंट्रिसिटी आ जाएगा। हम ओके कर देते हैं। ठीक है, हमारे पास में ये वाला फेस प्लस ये वाले फेस पे हम क्लिक कर देते हैं। ओके दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप कमेंट जरूर करना और सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हो तो। ठीक है, तो अभी हम सिमुलेट करके इजीली देख लेते हैं। देखो ये सिमुलेट हो रहा है, पर ये 360 डिग्री रोटेट हो जाता है। ठीक है, अभी कोई लिमिट नहीं है इसका। ठीक है, तो इसलिए हम लिमिट भी डालेंगे इसका। तो अभी हम क्लैंप को
मेट कर लेते हैं एक बारी, ये वाला फेस प्लस राउंड फिल। अभी एज पर आ गया, एज पर क्लिक कर लेते हैं, अपने को रेडियस चाहिए। फिर से कर लेते हैं ये वाला फेस, मेट पे प्लस ये वाला फेस, ओके। और ये वाला फेस प्लस ये वाला फेस, ये हमारा बन के तैयार हो गया। दोस्तों मैंने ये जो चाइल्ड पार्टी ये बना के रख रखे है, तो आप बना के अपने हिसाब से डिज़ाइन कर लियो और उस पर इस टाइप से सिमुलेट करके देखना, प्रैक्टिस करना, ठीक है। तो अभी देखो, अभी ये जैसे जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा और इसको मूव करूँगा तो ये सिमुलेट हो रहा है। तो अभी सबसे पहले तो हम परपेंडिकुलर एक एंगल में डाल देते हैं, ठीक है। ये वाला फेस प्लस इस पर क्लिक करेंगे प्लस ये वाला फेस, ठीक है। हम एंगल में डाल देते हैं डायमेंशन। अभी हमने 90 रखा, ओके। अभी हमारे जो एंगल मेट है वो हमने 90 डिग्री कर लिया, ठीक है। अभी हम इसको मॉडिफाई करेंगे। तो मॉडिफाई करने के बाद में आपको राइट क्लिक करना, एडिट फीचर पे जाना और एडवांसमेंट। दोस्तों ध्यान से देखना, एडवांसमेंट ये स्किप मत करो, ठीक है। तो एडवांसमेंट में यहाँ पे एक मिनिमम वैल्यू आ रही है, अरे ये मैक्सिमम वैल्यू आ रही है। अपने को मिनिमम वैल्यू पर क्लिक करना है, ठीक है। मिनिमम वैल्यू अपने कितनी तक जानी चाहिए, 45 डिग्री तक। वो आप डिसाइड कर लियो कितने डिग्री तक। मैंने 45 डिग्री कर लिया, ठीक है। तो अभी मैं इसको क्लिक करने के बाद में इसको 45 डिग्री, अब ये 45 डिग्री तक मूव हो रहा है, ठीक है। अभी इसको 45 डिग्री की जगह हम 89 डिग्री कर लेते हैं। राइट क्लिक करना, राइट क्लिक करने के बाद में एडिट फीचर पर गए। अभी हमारी 90 डिग्री, तो 90 डिग्री हम जीरो नहीं करते गए, तो अपने को क्या काम करना, मतलब 1 डिग्री या 10 डिग्री डाल दियो तो आ जाएगा। 10 डिग्री के बाद में हम इसको होल्ड डाउन भी जा सकते हैं, ठीक है। अभी अपने को यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे सेलेक्ट करना है, तो आप क्या काम करोगे, ये ऑटोमेटिक आ रहा है, यहाँ पे आ जाएगा। अगर अपने को 90 इस कंडीशन में रखना है तो अपने को क्या काम करना, इसमें जो 28 डिग्री आ रहा है ना, ये 30 डाल दिए, राउंड ऑफ कर लियो, ठीक है। राउंड ऑफ कर लिया, ठीक है। ये राउंड ऑफ हो गया, ठीक है। अभी हमारा ये परपेंडिकुलर है बेस से पैरेलल है और ये एंगल में आ गया, ठीक है। ये 30 डिग्री का एंगल है, जो ये वाला जो 30 डिग्री का एंगल है, ठीक है। तो इसको हम सेव कर लेते हैं। सेव करके आप दोस्तों एक बार प्रैक्टिस जरूर करना है इसको। अगर कहीं भी आपको डाउट लगे तो आप मैसेज करके मेरे को पूछ सकते हो। और सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा ये टॉगल क्लैंप हम कहाँ यूज कर सकते हैं। हम यूज कर सकते हैं किसी भी पार्ट को होल्ड करने के लिए। जैसे कि आप जानते हो, तो हम जैसे वेल्डिंग करते हैं, वेल्डिंग करने के लिए दो पार्टों को वेल्ड करने के लिए, तो होल्ड करने के लिए हम क्लैंप का यूज कर सकते हैं। गेज, रिसीवर गेज में यूज होता है टॉगल क्लैंप, पिक्चर में होता है, जिग में होता है, ये बहुत सारे आइटम में यूज होता है। आप एक बारी इसके ऊपर काम करके देखना। और ये जो